My beautiful oleanders. और ये देखिए जो कश्तियाँ मैंने बनाई थी वो मैंने अपनी इस ग्रिल पे लगा दी हैं। मॉन्स्टर। और ये एक और ओलिएंडर, इसमें वाइट फ्लावर्स आएंगे। पिछली जुलाई या अगस्त में मैंने इसकी कटिंग लगाई थी, इन दोनों ओलिएंडर्स की, पिंक वाली की और वाइट वाली की। और ये मेरा बनी है, ये अब शूट निकल रही है इसकी, तैयार हो रहा है बोगनवेलिया। और ये देखिए इसमें नींबू निकल रहे हैं। और ये पोर्चुला की जो मैंने बास्केट बनाई थी उसमें ब्लूमिंग होने लगी है। खूब हवा चल रही है इस वक्त, कराची का मौसम बहुत ही ज़बरदस्त हो रहा है। और ये देखिए एक ये वाला जो है ये मेरे यहाँ अभी ही स्टार्ट हुआ है। मुझे नहीं पता कि ये कैसे लग गया है, कैसे हो गया है, क्योंकि ये वाला कलर मैंने अभी तक लगाया नहीं था, खुद ब खुद निकला है। सारे पौधे जो हैं वो सुबह के टाइम ब्लूम करते हैं। ब्यूटीफुल। और ये देखिए इसमें से एक फ्लावर निकल रहा है, जब इसका फ्लावर निकलेगा तो मैं इसको ज़रूर शूट करूँगी। ये इसकी, ये देखिए ये रूहों की जो लेकर आई थी मैं, ये मैंने इसमें शिफ्ट कर दी अलग अलग।
मैक्सिकन पिटोनिया पिंक कलर। इसके मेरे पास 3 कलर्स हैं। मदर ऑफ 1000 दूसरी वैरायटी है ये। और ये देखिए कितना खूबसूरत सा भी अधूरा ही है, लेकिन कितना बड़ा निकलेगा ये वाला मोगरा। कहाँ गया, कहाँ गया? बोगनविलिया, एडेनियम बढ़ता चला जा रहा है, फूल नहीं आते इसमें। सिल्वरी, आज मैंने इनमें पानी नहीं दिया है, कल से नहीं दिया है, क्योंकि बारिश है बहुत ज़्यादा मुतवक्किल है, तो मैंने कहा एक ही दफ़ा आप बारिश के मज़े लीजिएगा। तो देखती हूँ अगर आज नहीं हुई तो फिर शाम को इसमें वाटरिंग करूँगी। सरों का है ये, इसे रिपोर्ट करना है मुझे। इसमें खुशबू आती है। आज मेरे पोर्चुला इतने नहीं खिले हुए जितने रोज़ाना खिलते हैं। इतने खूबसूरत लगते हैं इस टाइम पे, बहुत ज़्यादा खिले हुए होते हैं। लेकिन अभी भी काफ़ी हैं, या तो मौसम की वजह से नहीं खिले। और ये देखिए छोटा सा गुलाब, ये शायद इसका मौसम नहीं है, इस वजह से गुलाब इस शेप का आ रहा है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। कोचिया, और ये मेरा अशोक, इसको देख रहे हैं, ये आजकल इतना हिल रहा है, इतनी तूफ़ानी हवाएं चल रही हैं जिसकी वजह से ये कभी कभी तो इतना करीब आ जाता है हिलते हुए कि लगता है कि बस मैं इसे हाथ ही लगा लूँ, हालांकि काफ़ी फासले पर है। और ये पाम का देखिए कितना खूबसूरत होता जा रहा है। सिर्फ 2 पत्ते थे जब मैं लाई थी, और इतना सख्त और इतना अच्छा, इतने बड़े बड़े पत्ते हैं इसके। इसे कहीं और शिफ्ट करना पड़ेगा मुझे लगता है। काफ़ी अंधेरा सा हो रहा है, मौसम की वजह से पता नहीं मुझे कैसी बन रही है। रोशनी कम है यहाँ पे।
यहाँ पे भी लेडी पाम का है, एक और है जिसमें से फूल निकलते हैं, जिसे भी दिखाया था। वो भी छोटा है यहाँ पे। और ये थोड़ा सा मनी प्लांट वाटर में लगाया हुआ है, बनी है। अच्छा, इस बनी ईयर में काफ़ी सारे निकल आए थे, तो मैंने कल इसको एक इसमें लगा दिया है निकाल के। ये देखें कितना अंधेरा सा हो गया है इस वक्त। में बिल्कुल रोशनी ओपन अंडर दी स्काई हूँ मैं, लेकिन इस वक्त अंधेरा और इस वक्त बूंदाबांदी हो रही है। अगर ये फ्रेश दिखाऊँ मैं आपको, ये बूंदाबांदी स्टार्ट हो गई है, ये लेकिन सिर्फ बूंदाबांदी हो रही है। और ये मेरे बहुत खूबसूरत से परचूला। और देखिए बारिश जो है वो काफ़ी तेज़ हो रही है। लग तो रहा है कि तेज़ हो रही है, इतनी तेज़ नहीं हो रही है, लेकिन वो बूंदाबांदी से ज़रा सी तेज़ हो गई है। ओके जी, ये तो तेज़ होती जा रही है, इसलिए मुझे अंदर जाना पड़ेगा। थैंक यू सो मच, सी यू सून, बाय।